कुलदीप घर आके सारा गुस्सा घरवाली नूं गालां दे के शराब पी के कढ़दा है। की लोड सी जान दी, हुण उत्थे हद कर दित्ती कुड़ी ने। तां उस दी घरवाली उपर कमरे विच कुड़ियां कोल जांदी है, पर छोटी कुड़ी ममता तां कमरे विच है पर निम्मी नहीं सी। कुलदीप दी घरवाली निम्मी कित्थे है? ममता स्टोर रूम विच है, किताबां देख रही है पुरानियां। कुलदीप दी घरवाली, अच्छा ਉਹ ਫਿਕਰਾਂ ਕੁਲਦੀਪ ਦੀ ਘਰਵਾਲੀ ਵਿੱਚ ਹੈ ਤੇ ਸੋਚਦੀ ਹੈ ਕਿ ਧੀਆਂ ਦੇ ਕਰਮ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਰੱਬ ਕਿਸ ਨਾਲ ਲਿਖਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਨਿਆਣੇ ਨਾਲ ਫਰਕ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਅੱਜ ਤੱਕ। ਹਾਏ ਇਹ ਪ੍ਰੀਤ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇ ਲੇਖ ਲਿਖਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤੂੰ। ਇਹੀ ਗੱਲਾਂ ਸੋਚਦੇ ਸੋਚਦੇ ਉਸ ਨੂੰ ਨੀਂਦ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। 2 ਘੰਟੇ ਬਾਅਦ ਉਸ ਦੀ ਅੱਖ ਖੁੱਲ੍ਹੀ। ਮਮਤਾ ਉਸ ਦੇ ਕੋਲ ਹੀ ਬੈਠੀ ਸੀ ਪਰ ਨਿੰਮੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਨਿੰਮੀ ਕਿੱਥੇ ਆ? ਮਮਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹਾਲੇ ਸਟੋਰ ਰੂਮ ਵਿੱਚ ਹੀ ਆ। ਮੈਂ ਦੇਖਣ ਜਾਂਦੀ ਹਾਂ ਉਸ ਨੂੰ। ਉਹ ਉੱਠਣ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਮਲਜੀਤ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਕਮਲਜੀਤ ਕੀ ਕਰਦੀ ਹੈ ਵੀ? ਕੁਲਦੀਪ ਦੀ ਘਰਵਾਲੀ, ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕੁੜੀ, ਕਦੋਂ ਦੀ ਸਟੋਰ ਰੂਮ ਵਿੱਚ ਕਿਤਾਬਾਂ ਨੂੰ ਰੱਖਣ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਉਸ ਨੂੰ ਹੀ ਦੇਖਣ ਚੱਲੀ ਹਾਂ। ਕਮਲਜੀਤ, ਅੱਛਾ ਕੁਲਦੀਪ ਠੀਕ ਆ? ਕੁਲਦੀਪ ਦੀ ਘਰਵਾਲੀ, ਕੁੜੀ ਨੇ ਹੱਦ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਕੀ ਲੋੜ ਸੀ ਵਾਪਸ ਜਾਣ ਦੀ? ਜਿੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਮੇਰੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ 2 ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਬਾਕੀ ਸਾਰੀਆਂ ਸੀ। ਚਾਹੇ ਲੱਖ ਗਿਲੇ ਹੋਣ ਪਰ ਆਪਣਾ ਆਪਣਾ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਕਮਲਜੀਤ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਬਹੁਤ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਭੈਣੇ। ਦਰਾਣੀ ਨੀ ਭੈਣ ਬਣ ਕੇ ਰਹੀ ਹੈ, ਤੇਰੇ ਵਰਗਾ ਇਸ ਘਰ 'ਚ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਕਹਿੰਦੇ ਕੁਲਦੀਪ ਨੇ 1 ਲੱਖ ਗੁਰੂ ਘਰ ਲਈ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਜੀਤ ਦੀ ਕੁੜੀ ਦੇ ਵਿਆਹ ਲਈ ਵੀ 21 ਲੱਖ ਦਾ ਸ਼ਗੁਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਕੁਲਦੀਪ ਦੀ ਘਰਵਾਲੀ, ਹਾਂਜੀ ਕਿਸੇ ਗਰੀਬ ਦੀ ਕੁੜੀ ਦਾ ਭਲਾ ਹੋ ਜੂਗਾ, ਦਾਨ ਕਰਨਾ ਬੁਰੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਕੀ ਪਤਾ ਕਦੋਂ ਚੰਗਾ ਕਰਮ ਮੋਹਰੇ ਆ ਜਾਵੇ। ਕਮਲਜੀਤ, ਹਾਂ ਰੱਬ ਜਾਣੇ, ਕਰਮ ਵੀ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਚੱਲ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਦੇਖ ਲਾ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਇਸ ਦੀ ਆਈਲੈਟਸ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਵਧੀਆ ਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਸਭ ਵਧੀਆ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਕੁਲਦੀਪ ਦੀ ਘਰਵਾਲੀ ਸਟੋਰ ਰੂਮ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਨਾਲ ਹੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੀ ਕਮਲਜੀਤ ਵੀ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਦੋਵੇਂ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਕੁੜੀ ਇੱਕ ਦਮ ਡਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਉਸ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਫੋਨ ਥੱਲੇ ਡਿੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ 1 ਦਵਾਈ ਹੱਥੋਂ ਸੁੱਟ ਕੇ ਫਰਸ਼ ਤੇ ਡਿੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਕੀ ਕਰਦੀ ਸੀ ਤੂੰ ਕੁਲਦੀਪ ਦੀ ਘਰਵਾਲੀ ਨਿੰਮੀ ਨੂੰ? ਮੰਮੀ ਮੈਂ, ਉਹ ਮੰਮੀ ਮੈਂ। ਕੁਲਦੀਪ ਦੀ ਘਰਵਾਲੀ, ਆਹ ਦਵਾਈ ਕਾਹਦੀ ਹੈ? ਨਿੰਮੀ, ਮੰਮੀ ਦਰਦ ਦੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਬਹੁਤ ਦਰਦ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਦਰਦ। ਇੰਨਾ ਕਹਿ ਕਹਿੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨਿੰਮੀ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਕੁਲਦੀਪ ਦੀ ਘਰਵਾਲੀ ਦੀ ਡਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਕੁਲਦੀਪ ਨੂੰ ਹਾਕ ਮਾਰਦੇ ਹੋਏ ਮੈਂ ਕਿਹਾ, ਜੀ ਜਲਦੀ ਗੱਡੀ ਬਾਹਰ ਕੱਢੋ, ਆਪਣੀ ਕੁੜੀ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਆ। ਹਾਏ ਰੱਬਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਬਿਮਾਰ ਆ। ਕਮਲਜੀਤ ਪਾਣੀ ਲਿਆ ਕੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਛਿੱਟੇ ਉਸ 'ਤੇ ਮਾਰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕੁੜੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਹੋਸ਼ 'ਚ ਆਉਣ ਲੱਗਦੀ ਹੈ। ਕੁਲਦੀਪ ਅਤੇ ਉਸਦੀ ਪਤਨੀ ਨਿੰਮੀ ਦੇ ਮਨ੍ਹਾ ਕਰਨ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਉਸ ਨੂੰ ਹਸਪਤਾਲ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਨਿੰਮੀ ਨੂੰ ਵਾਰ ਵਾਰ ਚੱਕਰ ਆ ਰਹੇ ਸੀ, ਇਸ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਨੂੰ ਹਸਪਤਾਲ ਲਿਜਾਣਾ ਹੀ ਸਹੀ ਸਮਝਿਆ। ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਉਸਦਾ ਚੈੱਕਅਪ ਕਰਕੇ ਕੁਲਦੀਪ ਉਸ ਘਰ ਵਾਲੀ ਅਤੇ ਕਮਲਜੀਤ ਨੂੰ ਵੀ ਉੱਥੇ ਆਪਣੇ ਕਮਰੇ ਵਿੱਚ ਬੁਲਾਇਆ। ਕੁਲਦੀਪ, ਸਾਡੀ ਲੜਕੀ ਠੀਕ ਤਾਂ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ? ਡਾਕਟਰ, ਲੜਕੀ ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਅਤੇ ਕੁਲਦੀਪ ਦੀ ਘਰਵਾਲੀ? ਅਤੇ ਕੀ ਜੀ? ਡਾਕਟਰ, ਲੜਕੀ ਦਾ ਓਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰਨਾ ਪਵੇਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸਨੇ ਜੋ ਵੀ ਦਵਾਈ ਖਾਧੀ ਹੈ ਉਸਦਾ ਉਸ 'ਤੇ ਉਲਟਾ ਅਸਰ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ, ਜਿਸ ਨਾਲ ਉਸਦੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਜਾਨ ਨੂੰ ਖਤਰਾ ਹੈ। ਬੱਚੇ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕੇ ਤਿੰਨੇ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਕੁਲਦੀਪ, ਸਾਡੀ ਕੁੜੀ, ਸਾਡੀ ਕੁੜੀ ਹਾਲੇ ਤਾਂ 18 ਸਾਲ ਦੀ ਹੈ। ਡਾਕਟਰ, ਪਰ ਉਹ ਤਾਂ ਪ੍ਰੈਗਨੈਂਟ ਹੈ ਜਨਾਬ, ਕੁਲਦੀਪ ਦੀ ਘਰਵਾਲੀ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਉਹ ਬੱਚੀ ਹੈ, ਕਿਸਨੇ ਕੀਤਾ ਇਹ ਸਭ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹ ਸਭ? ਮਾਰ ਦਿਓ ਉਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ। ਡਾਕਟਰ, ਦਵਾਈ ਉਸਨੇ ਲਕਸ਼ਮਣ ਰੇਖਾ ਖਾ ਲਈ ਆ, ਜਿਸ ਕਰਕੇ ਉਸਦਾ ਅਸਰ ਤਾਂ ਹੋਣਾ ਹੈ ਪਰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ। ਕੁਲਦੀਪ, ਸੋਚਦੇ ਹੋਏ ਸਾਡੀ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਬਦਨਾਮੀ ਜਾਣੀ ਹੈ, ਜੇ ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਾਜ ਵਿੱਚ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਈ ਤਾਂ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰੀਏ, ਬੱਚਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਹਾਂ ਇਹੀ ਸਹੀ ਹੈ। ਕੁਲਦੀਪ ਡਾਕਟਰ ਨੂੰ, ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣ ਦੇਣਾ, ਕੋਈ ਹੱਲ ਦੱਸੋ ਕਿ ਜਿਸ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਬਦਨਾਮੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ। ਡਾਕਟਰ, ਹੱਲ ਤਾਂ ਹੈ, 3 ਲੱਖ ਲੱਗੇਗਾ, 1 ਲੱਖ ਬੱਚਾ ਮਾਰਨ ਦਾ, 1 ਲੱਖ ਦਵਾਈ ਦਾ ਅਤੇ 1 ਲੱਖ ਮੂੰਹ 'ਤੇ ਜਿੰਦਰਾ ਲਾ ਕੇ ਰੱਖਣ ਦਾ। ਕੁਲਦੀਪ ਮਨਜ਼ੂਰ ਆ? ਸਭ ਕੁਝ ਕਦੋਂ ਤੱਕ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ? ਡਾਕਟਰ, ਬਸ 2 ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਕੁੜੀ ਘਰ ਲੈ ਜਾਇਓ। ਕੁਲਦੀਪ ਠੀਕ ਹੈ? ਕਮਲਜੀਤ, ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕਿਸੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਸੀ,
दो दिन बाद वो कुड़ी नूं घर लै आए। घर आउंदे ही निम्मी सौ गई। कमलजीत इन्हां दे घर ही सी। तीन घंटे बाद जदों उठी तां उसदी मां ने उसदे कई थप्पड़ मारे। निम्मी तूं आ तां आखदी सी मैं विदेश जाणा, आ की करता रोंदे होए, मां मेरे तो गलती हो गई। कुलदीप दी घरवाली, हुण दस वी इह तूं कम किस नाल मूँह काला करवाया, दसदी ऐ कि हुण मेरा मरी दा मूँह देखेंगी। निम्मी, मां ओ जसवीर है। कुलदीप, जसवीर कौन? निम्मी, सतनाम अंकल दा मुंडा। कुलदीप दी मां, हाए ओ तां अपने गुआंढी आ, नाले घड़ लगदा कदों दा चल रिहा है सब। निम्मी, जदों दी मैं 6 जमातां च हाँ उदों दी साडी गलबात हो गई सी। कुलदीप दी घरवाली, घर नाल करके ही घर आ जांदा होना, उहदा तां आउणा जाणा वी हर रोज़ दा सी। निम्मी, उहदे घर तां सब नूं पता है असीं विआह करवाउणा है। कुलदीप, करवावां विआह तेरा? ओह शर्म कर, कुछ इको पिंड दा नाल ही घर आ, इह की गंद पाता तुसीं? निम्मी, मैनूं कुछ पता नहीं लग्या मां, जदों ही मैनूं पता लगा कि मैं प्रैगनेंट हाँ तां मैं कुछ नहीं समझ आई, इसलिए मैं मरन दा सोचिया कि मैं ही मर जांदी हाँ। कुलदीप अपनी बकवास बंद कर ते अपनी पत्नी नूं कहिंदा, ख्याल रख इसदा ते अंदरों बाहर ना आउण देवी। कमलजीत इक हैरानी वाली नज़र नाल उस वल देखदी है, पर ओह सिर नीवा कर लैंदा है। कमलजीत अपने घर आ जाती है। वह कमरे में आके अपनी कुड़ी सुरिंदर की फोटो देखन लगती है। सुरिंदर नाल गल्लां करन लगती है। तेनू पता पुत अज की होया? निम्मी, इन्नी को उम्र च मां बनन वाली सी, वह भी पिंड दे मुंडे दी हू, बहुत बुरा लग्या मैनू। ना ना ना, इस गल दा बुरा नहीं लग्या कि वह मां बनन वाली है। मैनू तां इस गल दा बुरा लग्या कि इह उस दे अपने प्यो दा क्यों नहीं। मेरा पुत किन्ना सोहना सी तू, मैनू अज भी वह दिन याद आ, किद्दां एकदम मेरी धी दे चेहरे दा हासा गायब हो गया। उस कुलदीप नू शर्म ना आई तेरी इज्जत ते हथ पाउंदे नू? तू भी तां उस दी धी वर्गी सी, बल्कि धी सी। चाचे ताए तां बच्चियां वांगू प्यार करदे ने, पर इह इंसान अपनी हवस पूरी करन लई रिश्ते भी नहीं देखदा। जदों मैं विआह के आई सी तां मेरे ते भी बुरी नज़र रखदा सी, इह भी इस गरीबी विच अपनी इज्जत मसीं बचा के रखी। इस कुत्ते बंदे ने तां इस पिंड दी दोती तक ना छड्डी। बहुत बददुआवां दित्तियां सी उस कुड़ी ने, लगणियां तां सी, तूं तां उस दी अपनी सी, जदों बाहरों आया तां तेरे ते नज़र रख गया। गरीब अपनी धी नूं कित्थें बचा के रखे? उसने एक वार भी नहीं तेरी रूह नूं 4 वार दुखी कीता। मैं किद्दां ना परदा करदी इन्हां गल्लां ते? सोचिया सी तेरा विआह करके फिर लहूं आड़े इन्हां नाल, तूं तां पहलां साथ छड्ड गई। नी धी भावें इक होवे, 2 होण, भावें 4 होण, मावां देखदियां ने सिवियां विच धीआं दा राह, तूं तां मैनूं ही राहे पा गई। उधर सहुरे घर गई प्रीत सोचां च पै जांदी, काश कि मैं दस देवां सारिआं नूं कि क्यों इस तरह करदी आ, मैं भुली नहीं कुछ भी हले। उस दिन रात दे 8 वजे होए सी। मम्मी ते ताई तां विआह ते गए सी, डैडी ते ताया दोवें नाल दे पिंड किसे जरूरी काम करके गए सी। उन्हां ने उस दिन लेट आउणा सी। ताए हरकमल दीआं दोवें कुड़ियां अपने नाने नानके सी। मेरे वीर पता नहीं नशा करके कित्थे पए सी। घर मैं ते सुरिंदर सी, मैं सिर्फ अपने घर वाले पासे पई सी। कुलदीप चाचा आया, मैं रूम नूं अंदरों जिंदा लाया सी। उसने दरवाजा खटखटाया, पर मेरे मन नहीं सी उस नाल गल करन दा, इसलिए मैं दरवाजा नहीं खोलिया। इसलिए वह सुरिंदर कोल चला गया। अचानक मैनू एक पासे तो कुछ टुटन की आवाज़ सुनी। उठ के जदों बाहर देखिया तां कोई नहीं सी, शायद बिल्ली होनी आ। फिर आवाज़ आई, फिर उठ के बाहर आई, सोचिया कि सुरिंदर नूं देख के आवां, ओह ना कुछ काम करदी होवे जां उसनूं मेरी मदद दी लोड़ होवे ते आख ना रही होवे। पहला रसोई जदों ओह नहीं मिली तां उसनूं कमरे विच देखण गई। उत्थे ही हालत देख मेरी आवाज़ मेरे अंदर ही दब हो गई। कुलदीप चाचे ने उसनूं पूरी तरह अपनी जकड़ विच लिया होया सी। उसदा अपना आप नूं बचाउण च असफल हो चुकी सी। उसनूं तां की सहारा देना, मैं अपना आप सुरक्षित रखने लई उत्थों आ गई। पर यह सब देख के मैं बहुत रोई।
सच्ची अज दे विच किसे रिश्ते दा यकीन नहीं। अचानक गेट की आवाज़ सुनी, बारी विचों देखिया तो चाचा जा रहा सी, भज के सुरिंदर कोल गई। उस दे बहुत सट्टा लगिया हुई सी, मैनू देख के उसने मैनू गल नाल ला लिया ते भुब्बा मार मार रोई। मैं उसनू कहा कि आ लैण दे ताई ते ताए नू दस दे आ सारा कुछ। सुरिंदर, नी नी मैनू डर लग रहा है, मैनू पता नहीं की हो जूगा, तेनू मेरी कसम आ हाले गल ना करी किसे। उस दिन तो बाद उस दा हासा हमेशा लई गायब हो गया। ताई दे पुछे ते भी उसने चुप ही रहना। चाचा इसे तरह फिर मौके दा फायदा चुक गया। एक दिन सुरिंदर दी हालत बहुत खराब हो गई। उसने अपनी सहेली दी मदद नाल पता लगाया कि गर्भवती है। सुरिंदर दे मना करन दे बावजूद भी मैं सब कुछ ताई नू दस दिता। याद आ मैनू जदों मैं ताई नू सब कुछ दस्या सी ते उहने मेरे कढ के थप्पड़ मारिया सी ते सुरिंदर नू भी कुछ ना दसन लई बहुत कुटिया सी। शराबी पुत दे दो अगलियां धीआं दी कबीलदारी करके ताई चुप कर गई। ਉਹ ਪਰ ਉਸਨੇ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਸੁਰਿੰਦਰ ਨੂੰ ਇਸ ਕੁਆਰੀ ਉਮਰੇ ਮਿਲੇ ਮਾਂ ਬਣਨ ਦੇ ਬੋਝ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਕਰ ਉਸ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਰਵਾ ਦਿੱਤਾ। ਤਾਇਆ ਸਭ ਹਾਲਾਤਾਂ ਤੋਂ ਅਣਜਾਣ ਸੀ, ਕੁਦਰਤ ਨੂੰ ਕੁਝ ਹੋਰ ਹੀ ਮਨਜ਼ੂਰ ਸੀ। ਸੁਰਿੰਦਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਧੋਖੇ 'ਚ ਰੱਖ ਕੇ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਨਹੀਂ ਬਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਸੀ। ਇਸ ਲਈ ਉਸਨੇ ਕੁਦਰਤ ਤੋਂ ਇਨਸਾਫ ਦੀ ਮੰਗ ਕੀਤੇ ਬਿਨਾਂ ਮੌਤ ਨਾਲ ਹੀ ਲਾਵਾਂ ਲੈ ਲਈਆਂ। ਮੈਨੂੰ ਕੁਲਦੀਪ ਚਾਚੇ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਤੋਂ ਹੀ ਇੰਨੀ ਨਫ਼ਰਤ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਉਸ ਵੱਲ ਦੇਖਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਚਾਚਿਆਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਭਤੀਜੇ ਭਤੀਜੀਆਂ ਜਾਨੋਂ ਵੱਧ ਪਿਆਰੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ ਸੀ ਅਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੋਂ ਲੁਕੋ ਲੁਕੋ ਕੇ ਰੱਖ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਲੋਕ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੇਰੇ ਦੋਵੇਂ ਭਰਾ ਅਤੇ ਤਾਏ ਦਾ ਮੁੰਡਾ ਵੀ ਇਸ ਵਿਗੜੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਕੋਲੋਂ ਪੈਸੇ ਦੇ ਦੇ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਸ਼ੇ ਅਤੇ ਸ਼ਰਾਬ 'ਤੇ ਲਗਾਇਆ ਹੈ। ਹੁਣ ਸ਼ਰੀਕੇ 'ਚ ਆਉਂਦਾ ਪਰ ਸਕਾ ਵੀਰ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣੇ ਹੀ ਖੂਨ ਨਾਲ ਅਨੋਖੇ ਰੰਗ ਖੇਲ ਗਿਆ। ਰਮਨ ਨੇ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਹੱਥ ਚੁੱਕਿਆ ਪਰ ਉਸਨੇ ਹਾਲੇ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਰੂਹ ਦਾ ਕਤਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਸਿਵਾਏ ਮੇਰੇ ਅਰਮਾਨਾਂ ਦੇ। ਇਹ ਵੀ ਉਹ ਨਸ਼ੇ ਦੀ ਹਾਲਤ 'ਚ ਕਰ ਗਿਆ। ਜੋ ਵੀ ਸੀ ਮੇਰੇ ਜਿਸਮ ਨੂੰ ਨੋਚਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਿਵਾਏ ਉਸ ਦੇ ਦਰਦ ਦੀ ਛਾਪ ਦੇਣ ਦੇ। ਰਮਨ ਤਾਂ ਸੁਧਰ ਜੂਗਾ, ਮੈਂ ਜੇ ਵੀ ਉੱਥੇ ਰਹਿ ਕੇ ਚਾਚੇ ਦੀ ਹਵਸ ਦੀ ਬਲੀ ਚੜ ਜਾਂਦੀ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਕੀ ਹੋਣਾ ਸੀ ਫਿਰ। ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਫਿਰ ਮਰਨ ਦਾ ਹੀ ਇੱਕ ਹੱਲ ਹੋਣਾ ਸੀ। ਸੱਸ ਦੇ ਆਵਾਜ਼ ਦੇਣ 'ਤੇ ਪ੍ਰੀਤ ਦੇ ਖਿਆਲਾਂ ਦੀ ਲੜੀ ਟੁੱਟ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਕਮਲਜੀਤ ਸੁਰਿੰਦਰ ਦੀ ਫੋਟੋ ਨੂੰ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖ ਰਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਅਖੀਰ ਆਖਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਕੁਲਦੀਪ ਦੀ ਕੁੜੀ ਨੇ ਵੀ ਗਲਤੀ ਹੈ, ਪਰ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਬਲਦੀ ਅੱਗ ਦਾ ਹਿਸਾਬ ਰੱਬ ਨੇ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਉਸ ਨਾਲ ਕਰਕੇ ਪੂਰਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਉੱਧਰ ਕੁਲਦੀਪ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਹੀ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਪਾ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਹ ਪਲ ਪਲ ਮਰ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਕੁਲਦੀਪ ਖਿਆਲਾਂ ਦੀ ਲੜੀ 'ਚ ਜਵਾਨੀ ਸਮੇਂ ਹੀ ਮੈਨੂੰ 15 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਤਲਬ ਦੀ ਆਦਤ ਪੈ ਗਈ ਸੀ। ਇਹ ਤਲਬ ਮੇਰੀਆਂ ਆਦਤਾਂ ਨੂੰ ਹਵਸ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਦਲ ਗਈ। 15 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚ ਔਰਤ ਨੂੰ ਨੇੜੇ ਤੋਂ ਜਾਣਨ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਪੈ ਗਿਆ ਸੀ। ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਨਾਲ ਹੀ ਗਹਿਰਾਈ ਤੱਕ ਦੇਖਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਸੀ। ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਗਰੁੱਪ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਹੀ ਸੀ। ਮੇਰੀਆਂ ਆਦਤਾਂ ਬਹੁਤ ਅੱਗੇ ਤੱਕ ਲੰਘ ਚੁੱਕੀਆਂ ਸੀ। ਰੱਬ ਦੀ ਮਿਹਰ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਰਹੀ। ਮੈਂ ਪੈਸਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਕਮਾਇਆ, ਆਪਣੇ ਹਰ ਵੀਰ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਇਸ ਪੈਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਮੇਰੇ ਭਤੀਜੇ ਮੇਰੇ ਗੁਲਾਮ ਬਣ ਗਏ। ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਪੈਸਾ ਤਾਂ ਵਿਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪਣੇ ਸ਼ੌਕ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਖਰਚ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਸੀ। ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਜਦੋਂ ਜਵਾਨ ਹੋਈ ਸੁਰਿੰਦਰ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਹੋਸ਼ ਗਵਾ ਲਏ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਸ਼ੌਕ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਹੀ ਕਰ ਲਿਆ ਉਸ ਨਾਲ। ਪਰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਇਲਮ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਉਸਨੇ ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਕਰ ਲੈਣਾ ਹੈ। ਉਸ ਸਮੇਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੁਝ ਸਮਝਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਅੱਜ ਮੇਰੀ ਆਪਣੀ ਕੁੜੀ ਨੇ ਆਹ ਕਦਮ ਚੁੱਕਿਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਅੰਦਰੋਂ ਹਿੱਲ ਗਿਆ। ਮੇਰੇ ਕੀਤੇ ਕੰਮ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਸ਼ੌਕ ਦਾ ਇੱਕ ਹਿੱਸਾ ਲੱਗ ਰਹੇ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਅੱਜ ਉਹ ਇੱਕ ਗੁਨਾਹ ਲੱਗ ਰਹੇ ਨੇ। ਮਾਪਿਆਂ ਲਈ ਜਿਉਂਦੇ ਹੀ ਮਰਨ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਇਹ। ਹਰ ਕਮਲ ਹੁਣਾਂ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੋਇਆ ਹੋਣਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਿਰ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨਜ਼ਰ 'ਚ ਨਜ਼ਰ ਪਾ ਕੇ ਗੱਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਕਮਲਜੀਤ ਨੇ ਖਬਰ ਦਾ
चन्न कौर नूं दे दित्ती। ओह अगले ही दिन अपनी वड्डी कुड़ी नाल कुलदीप दे घर आ गई। चन्न कौर किवें आ वीरा? कुलदीप ठीक है, तू दस किदां? चन्न कौर ठीक आ, मैं भी। आ तां भाई की हो गया, आ साडी निम्मी ने की कर लिया? कुलदीप दी घरवाली किवें हो भैन जी? पैरी हाथ लाउंदे होए। चन्न कौर राजी रह, मैनूं बहुत दुख लग्गिया सब कुछ सुण के। धीआं दे दुख मेरे तो वध के कौण जाण सकदा है? कुलदीप दी घरवाली रोंदे होए, की करिए अज कल दे बच्चिआं दा? किरण, मामी मैं इत्थे ही रहना है। कुलदीप दी घरवाली रह लई। चन्न कौर, दुख बहुत लग्गिया, रह नहीं होया सुण के, मैं तां आ गई। कुलदीप उठ के बाहर चलिया जांदा है। कुलदीप दी घरवाली सब कीतियां दा फल हुंदा जो बंदा फिर बाद विच पाउंदा है। चन्न कौर, हाँ भाई ये तां है। किरण, मैं तां इत्थे रहना है कई दिन। कुलदीप दी घरवाली, तू रह के की करना इन्ने दिन इत्थे, जिहड़ा कोई विहार है। किरण, तैनू करना की पैना है हुण निम्मी दा विआह? कुलदीप दी घरवाली, मतलब की है तेरे कहन दा? किरण, मतलब तुसी सुरिंदर दा विआह वी तां रख्या ही सी। कुलदीप दी घरवाली, भैन जी संभालो अपनी पागल कुड़ी नूं, हाले भी इलाज दी लोड़ है इसनूं। किरण, वधिया इलाज दी लोड़ तां तेरी कुड़ी नूं है मामी। कुलदीप दी घरवाली, ये तूं बोलदी किद्दां है? किरण, जिद्दां बोलदे हुंदे ने मूँह नाल। कुलदीप दी घरवाली, इदां इलाज इहदा इलाज करवाओ, इनू पागलपन दे दौरे पैन लग पए ने। किरण, तेनू पैन दौरे? तेरी हिम्मत किदा हुई मैनू इन्नी गल आखन दी? कुलदीप दी घरवाली, भैन जी लै जो इनू इत्थों। एवें जिन्ना हत्था नाल धी बना के इसकी देख रेख कीती है, ओह इस ते उठ ना जावे, मैं पहला बहुत दुखी हाँ। किरण उसनू कुलदीप दी घरवाली नू धक्का दिंदे होए, आ जा चुक मेरे ते हथ। नी तू चोर नी तू चोरी कीती सी? मेरी नानी दियां टूमां चोरी कर लईआं सी। कुलदीप दी घरवाली, इस नू करवाओ चुप, मेरा भी मूँह खुल जाना, ये रौला सुन के आंढ गुआंढ भी आ जाता है। किरण, नी मेरा मामा तो बाहर गया सी, तू इत्थे होरां बंदिआं नाल घूमदी सी बोल ते चुक के कुर्सी कुलदीप दी घरवाली दे मारदी है। कुर्सी मारन ते कुलदीप दी घरवाली नू गुस्सा आ जांदा है, दोवें हथों पाई हो जांदियां ने। जिहड़ा भी उसनू छड़ाउण जांदा सी ओह कुट खा के आउंदा सी। इन्ने नूं कुलदीप भी बाहर इस बारे पता लग जांदा है। ओह आ के उहनां नूं चुप रहण लई आखदा है। अचानक ही किरण बेहोश हो के डिग जांदी है ते सारे रल के उसनूं बैड ते पा देंदे ने। इस सारी होई लड़ाई लई सारे कुलदीप दी घरवाली नूं ही दोष देंदे ने कि ओह कुड़ी जिन्हां हालातां विच है सो है, तू तो सियानी है, कुछ अकल कर। चन्न कौर कुलदीप नूं कहंदी है कि कल नूं फिर कोई घटना जन्म लवे, इस लई कुड़ी दा विआह करना ही सही करम है। कुलदीप, हाँ ठीक कहा तू, मैं करदा अपने दोस्त नाल गल। दोवां नूं लग रहा सी कि इस गल दा पिंड च किसे नूं इलम नहीं सी, पर ओह मुंडा ओवें किवें चुप रह सकदा सी? गल तां पिंड दे कण कण विच फैली होई सी। किरण उठदी है, 2 घंटिआं बाद उठ के देखदी है कि कुलदीप मामी नूं सब्जी कटदी देखदी है ते आप सब्जी बनाउण दी मंग करदी है। कुलदीप दी घरवाली, मेरा इन्ना जलूस कढ के हुण मैनूं तूं रोटियां बना के खिला? किरण, बस कर मामी, पता नहीं मैनूं की हो जांदा है इकदम। कुलदीप दी घरवाली, आहो तेरे च ਤਾਂ ਭੂਤ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਅੰਦਰੋਂ ਚੀਰੀ ਹੋਈ ਹਾਂ। ਕਿਰਨ, ਦੇਖ ਲਾ ਮਾਮੀ, ਤੂੰ ਮਾਮੇ ਨੂੰ ਖਬਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਸੁਰਿੰਦਰ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਦੱਸ ਦਿੰਦੀ ਤਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹ ਬਚ ਜਾਂਦੀ। ਕੁਲਦੀਪ ਦੀ ਘਰਵਾਲੀ, ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾ ਨੀ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦੱਸੀ ਦੀਆਂ। ਇਹਨਾਂ ਆਖ ਉੱਠ ਕੇ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ ਅਤੇ ਬਾਹਰ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਕਿਰਨ ਦੀ ਮਾਨਸਿਕ ਹਾਲਤ ਹਾਲੇ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਖਰਾਬ ਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਖਰਾਬ ਨਹੀਂ ਆ। ਕਿਰਨ ਪ੍ਰੀਤ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਪ੍ਰੀਤ, ਹੈਲੋ। ਕਿਰਨ, ਹੈਲੋ ਦੀ ਲੱਗਦੀ ਫੋਨ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ। ਪ੍ਰੀਤ, ਹਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਕਿਰਨ? ਕਿਰਨ ਠੀਕ ਹੈ, ਤੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਅਤੇ ਜੀਜਾ ਕਿੱਦਾਂ? ਪ੍ਰੀਤ, ਹਾਂ ਹੁਣ ਠੀਕ ਆ ਅਤੇ ਉਹ ਵੀ ਠੀਕ ਨੇ। ਕਿਰਨ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਮਾਮੀ ਕੁੱਟਦੀ। ਹੱਸਦੇ ਹੋਏ ਪ੍ਰੀਤ, ਹਾਏ ਕਿਉਂ? ਕਿਰਨ ਕਹਿੰਦੀ ਤੂੰ ਬਹੁਤੇ ਦਿਨ ਇੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿ ਕੇ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਮੇਰਾ ਨਾਨਕਾ ਘਰ ਹੈ, ਜਿੰਨੇ ਦਿਨ ਮਰਜ਼ੀ ਰਹਾਂ, ਉਹ ਕੌਣ ਹੁੰਦੀ ਰੋਕਣ ਵਾਲੀ? ਪ੍ਰੀਤ, ਅੱਛਾ। ਕਿਰਨ,
एक मैं ये सब अपने दिल की पढ़ास बाहर कढ़न लई कीता जो सुरिंदर दे मरण तो बाद मेरे दिल विच सी किवें भुल सकदी आ सब कुछ मैं। मेरा तलाक हो गया, मैनू पागलपन दे दौरे पैन लग गए। उसने वड्डी भैन का फर्ज निभा के मेरा बहुत ख्याल रखिया सी। प्रीत भुलदा तो मैनू भी कुछ नहीं पिया वह सब। किरण मामे नू लगदा किसी नू पता नहीं उसने की गुनाह कीता होया। मेरा तो दिल करदा उसका कतल कर देवा। पता नहीं अज तक किन्निया जिंदगियां खराब कर चुकिया है। प्रीत ये गल्लां भी लकोईया नहीं रहिंदियां। किरण मेरा असल मकसद तो निम्मी दे कीते दा पड़दा चुक मामे नू भी बेपरदा करना सी, पर पहले ही चक्कर आ गया। प्रीत की कीता निम्मी ने? किरण तेनू पता ही नहीं दस्या नी वड्डी मामी ने कि निम्मी अपने प्यार दियां सारियां हद्दां नू पार करके उस प्यार दी निशानी नू पाल रही सी पर फड़ी गई। पक्का नहीं पता खबरे डाक्टर ने 2 लाख लिया सब मामला इधर उधर करन दा। प्रीत समझ नहीं आ रही, थोड़ा दुखी होवा कि खुश होवा, कुड़ी ने साडे नाल कोई माड़ी कदे नहीं कीती, इसलिए दुख आ जांदा। चाचा दरिंदा उस हिसाब नाल तां वधिया होया। मुक दी गल आ किरदार सोहना तो किसी के गम नाल गम आ, किरदार घटिया तो नफरत ही नफरत आ। बस ते उसते हुंदे हर जुलम दी खुशी आ। बूहे ते आवाज़ सुन किरण प्रीत दा फोन कट देंदी है ते फिर फोन करन नू आखदी है। कुलदीप दी घरवाली आ जांदी है। कुलदीप की घरवाली जा एक अलग कमरे में बैठ गई। उसके दिल दिमाग बहुत सारिया गल्लां सी। मापिया के घर कदे किसी चीज़ की कमी नहीं सी देखी। प्यो पुलिस का वड्डा अफसर सी। वीरा भी प्यो की हर राह ते ही तुरे ते काबल बन गए। खुशियां नाल व्याह करवा के इस घर में आई सी, पर आउंदे ही सस ने सावले रंग दे ताने देने शुरू कर दिते। यही गल्लां सुनदी रही, उपरों ये शराबी निकलिया। बहुत शराब पींदा है ते उस तो ज़्यादा तो यह दरिंदा निकलिया। पता नहीं किन्नियां कु कुड़ियां दी इज्जत इसने रोल के रख दिती। अपनियां कुड़ियां नूं ही उन्हां दे प्यो दे अगे मैं जान नहीं दिंदी सी। सुरिंदर नाल जो होया मैनू सब पता है। उसनू अपनी चाह च दवाई पा के पींदे मैं खुद देखिया सी, पर रोक नहीं सकती सी। हुण कुखो जम्मी नाल ये सब होया तो मेरा अंदर चीर हो गया। एक गंदे इंसान नाल जिंदगी कटनी केड़ी सौखी है। कुलदीप आ जांदा, मेरे यार दोस्त ने एक वधिया मुंडे दी दस पाई है, कल देखण चलांगे। मुंडा बैंक च काम करदा है, 25 साल दी उम्र है। सारी देख दिखाई दी रसम तो बाद रिश्ता पक्का हो गया, व्याह भी जल्दी रख दिता गया। ओह मुंडा जिस दा निम्मी नाल प्यार सी ओह अपने घर च लड़ाई कर रहा सी कि ओह ये व्याह नहीं होण देवेगा, ओह निम्मी नाल ही व्याह करावेगा। ओह ये व्याह कदे नहीं होण देवेगा। मुंडे दे कहन ते उसदे माँ प्यो ने कुलदीप कोल गल कीती, पर कुलदीप ने ना कर दिती कि हुण मेहर करो साढ़े ते, तुहानू पता ही है एक पिंड है, इज्जत दा ख्याल करो। अपने मुंडे नू समझाओ जा उसनू किते भेज दिओ। किसे तरह समझा के मुंडे नू बाहर भेजिया गया। निम्मी दे व्याह तो बाद ओ मुंडा निम्मी दे सहुरे पिंड जा पहुंचिया। आए दिन घर मोहरे घूमी जाना। आखिरकार इस तरह दियां गल्लां किन्ना को समय लुको के रखियां जा सकदियां ने। निम्मी दे घर वाले कोलों बहुता समा सच्चाई लुकोई ना रही। इस गल दा फायदा उसने पूरी रूह ला के चुकिया। उस मुंडे दी उम्र कुछ ज़्यादा नहीं हुंदी, पर वो अपने बच्चे नू नाम दे के इस रिश्ते नू नाम देना चाहुंदा सी, जिस करके एक ही पिंड दे हुंदे होए भी वो अपने माँ प्यो नू मना लिया सी। पर हालातां ते उस दा बस ना चलिया ते आखिरकार उसने किसे तरह यह सच्चाई निम्मी दे घर वाले तक जा पहुँचाई। उस नू लग्या सी के उस दा घर वाला उस नू छड़ देवेगा, पर हो सब उल्ट गया। निम्मी दे घर वाले ने निम्मी नू बस अपने जरूरत दी चीज बना के रख लिया सी। इस सच्चाई नू दबा के रखन दे बदले ओह अपने छोटे भरा ते भैन नू पैसियां दे
बंडल कुलदीप तो लै विदेश घल चुकया सी, पर इस दब दबा वाली जिंदगी ने निमी नू गल चुन्नी पा कमरे की छत नाल लटकन लई मजबूर कर दिता सी। इस घटना ने कुलदीप नू अंदरों तोड़ के रख दिता ते ओह उस नू अपनियां कीतियां गलतियां करके जो उस दे दिमाग च एक घर बना के बैठ गईयां सी ओह कंधां विच सिर मारन लग्या ते उस नू पागलपन दे दौरे पैन लग पए, जिस दे चलदे उस नू इलाज लई वधिया तो वधिया हस्पताल दाखिल करवाया गया, पर उसने अपने पागलपन दे चलदे अपनी नस नू चाकू नाल कट लिया ते सदा लई दुनिया नू अलविदा कह गया। गल की है, जे निम्मी नू समें ते समझा के उस गलती नू विआह दा नाम दे के उस ते परदा पाउंदे तां शायद ओह वी सारियां दे विचकार हुंदी। बच्चियां दे गलत कदम चुकन दा कारण माँ प्यो द्वारा उन्हां नू दित्ता घट समां ते समाज विच इक्को असूल ते चलना है। असल च मापे इस तरह दीआं गल्लां नू इह समझदे ने इस तरह करन नाल उन्हां दी इज्जत समाज विच खराब हो गई है, पर ओह इज्जत कुड़ी दे राही ही खराब हुंदी है। कुलदीप दी घरवाली समें ते अपनी कुड़ी नू समझदी तां शायद कल किसे होर दी जिंदगी सवार दिंदी, पर साडे समाज विच गलती दी सज़ा विआह है। ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਵਿੱਚ ਹੀ ਉਲਝੀ ਹੋਈ ਹੈ ਤੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਦੇ ਗੁਨਾਹਾਂ ਨੂੰ ਬੇਪਰਦਾ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਚਾਉਣ ਲਈ ਅਹਿਸਾਨ ਤੇ ਅਹਿਸਾਨ ਕਰੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ। ਉਹ ਇੰਨੀ ਅਹਿਸਾਨਮੰਦ ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਨੂੰ ਡਰ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਕੁਝ ਗਲਤ ਕਰੇਗੀ ਤਾਂ ਕੁਝ ਆਖੇਗੀ ਤਾਂ ਇਸ ਦਾ ਸਿੱਧਾ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਉਸ ਦੇ ਕਿਰਦਾਰ ਤੇ ਕੱਸਿਆ ਜਾਵੇਗਾ ਕਿ ਹਾਏ ਇਹ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਹੈ। इस करके कई गल्लां उस दे दिल विच ही दब हो के रह गईयां ने। कमलजीत ने भी तां यही सब करिया सी, उह सुरिंदर नूं संभालण दा समां नहीं दिंदी जिस करके उस दे अंदर दा दर्द उहदी सोचण समझ दी शक्ति खत्म कर ना करदा। जो अपने अंदर बदले दी भावना रखदे होए अपने इस बदले नूं परदे विच रखदी है ते निम्मी दी गलती नूं सब विच दस के अपने मन दा बोझ हल्का होया समझदी है। हर कमल ते सुरजन सिंह इस कहानी दी सब तो तरसयोग पात्र ने जो हर तरह दी सच्चाई तो वांझे रखे गए आ। प्रीत इस कहानी दा तरसदायक ते दूजियां दी नज़र च ना समझिया जाण वाला किरदार है जो सब दे खिलाफ जाके अपने डर ते नफरत दे दब दबा अनुसार फैसला लेंदी है। चन्न कौर हालातां दी मारी होई है, सब दी जिंदगी नूं उलझाउण वाला कुलदीप है जिस दे करके कुल मिला के सारे एक दूसरे नाल अपने रिश्तियां दे चलदे किसे ना नाल किसे उलझण विच है। कुछ उस दे खिलाफ ने ते कुछ उस दे एहसानां थले दबे होए ने। उसने अपनियां भावनावां ते काबू नहीं कीता जिस करके ओह बेहिसाब ते गुनाहां नूं अपने नाम कर लैंदा है। निम्मी दे प्रेमी दी गल नूं सबर रख के सुनिया हुंदा तां शायद कुछ जिंदगी सबर जांदियां, पर नहीं ये समाज की कहेगा। कोई जिम्मेवारी चुकन नूं तैयार है ते ये भी समाज उस दे खिलाफ है, कोई नहीं चुकदा तां भी यह समाज उस दे खिलाफ है। अज दे समें विच वैसे ही रिश्ते घट रह गए ने, जिन्ने घट गए ने उन्नियां ही दिलां विच दूरियां आ गईयां ने। यह कहानी इत्थे ही समाप्त है। ये कहानी तुहानू किस तरह की लगी तुसी सानू कमेंट करके जरूर दस्या करो। इस नाल सानू बहुत मोटिवेशन मिलता है ता कि असी तुहाडे लई होर भी वधिया वधिया कहानियां लैके आ सकीए। साडे चैनल नू सबसक्राइब लाइक शेयर जरूर करिया करो। तुहाडा कीमती समा देने लई बहुत बहुत धन्यवाद।